दोस्तों, हड्डियों से कट कट की आवाज़ें आना एक बहुत ही कॉमन कंप्लेंट है। और जब इस तरह की आवाज़ें हमारे जोड़ों में से और हड्डियों में से आती हैं तो अक्सर हम लोग बहुत परेशान हो जाते हैं और कई बार ये फिक्र करते हैं कि कहीं हमें गठिया तो नहीं होने वाली है, अर्थराइटिस तो नहीं हो गया है, या कहीं हमारी हड्डियाँ तो नहीं घिस रही हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके ये सारे डाउट्स को क्लियर करने वाला हूँ और मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके जोड़ों में से और हड्डियों में से इस तरह की आवाज़ें आती हैं तो उसका क्या रीज़न हो सकता है, क्या इससे वाकई में आपको डरने की ज़रूरत है, और अगर आपके जोड़ों से इस तरह की आवाज़ें आ रही हैं तो उसको आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके जॉइंट्स में से कट कट की आवाज़ें आती हैं लेकिन उसके साथ आपको कोई पेन या स्वेलिंग या चलने फिरने में दिक्कत नहीं है तो ये कोई भी बीमारी नहीं है। इसमें आपको कुछ भी घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। इसको बोलते हैं क्रैपिटस, जिसके अंदर क्या होता है कि जब आप चलते फिरते हैं तो जॉइंट के अंदर मौजूद जो लिक्विड्स होते हैं, जो फ्लूइड होते हैं, उनके अंदर गैस के बबल्स पैदा होने शुरू हो जाते हैं और ये बबल्स जब फटते हैं तो वहाँ पर ये क्रैपिटस की आवाज़ आपको सुनाई देती है। और ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है जो कि वक्त के साथ धीरे धीरे अपने आप चली भी जाती है। लेकिन अगर आपके जॉइंट्स में से आवाज़ें आ रही हैं और उसके साथ आपको या तो दर्द है जॉइंट में, या सूजन है, या फिर आपको चलने फिरने में परेशानी है, तो ये एक अलार्मिंग सिचुएशन होती है और ये एक क्लियर कट इंडिकेशन होता है कि आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस हो रहा है। ऑस्टियोआर्थराइटिस एक तरह की गठिया होती है जिसके अंदर आपके जॉइंट का कार्टिलेज जो है वो घिसने लगता है और उसकी वजह से आपके जोड़ों के अंदर सूजन आने लगती है, दर्द आपको हो जाता है। जो दो हड्डी के सिरे आपके जोड़ के अंदर होते हैं वो आपस में रगड़ खाने लगते हैं जिसकी वजह से उनकी किनारे निकल आती हैं जो कि बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाती हैं। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से आपके जॉइंट्स में से आवाज़ें आ रही हैं तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम है, आवाज़ के साथ साथ दर्द वगैरह है और आपको पता चल गया है कि आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है, तो इसका जो रूट कॉज ट्रीटमेंट है वो यही है कि आपका जो जॉइंट का कार्टिलेज है उसको रीजनरेट किया जाए, क्योंकि वही एक मेन कारण है जिसकी वजह से ऑस्टियोआर्थराइटिस आपके अंदर पैदा होती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस कार्टिलेज को कैसे आप रीजनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, कार्टिलेज बना होता है कॉलेजन से। 90% जो कार्टिलेज का टिश्यू होता है उसमें कॉलेजन होता है। तो अगर आप अपनी बॉडी के अंदर कॉलेजन के इंटेक को बढ़ा देंगे तो उसकी वजह से जो कार्टिलेज का बनना है आपकी जॉइंट्स के अंदर, ये बढ़ जाएगा। तो इसीलिए आपको क्या करना है, आपको अपनी डाइट में ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करनी है जो कि आपकी जॉइंट्स के अंदर से सूजन को कम करें, दर्द को कम करें और कोलेजन को बढ़ा दें, जिसकी वजह से वहाँ पर रिपेयरिंग होनी शुरू हो जाए। तो डाइट की पहले बात करते हैं। डाइट की अगर हम बात करें दोस्तों, तो जितने भी मिल्क और मिल्क से बने प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस में, क्योंकि मिल्क के अंदर कैल्शियम होता है और आपकी बोन्स को और जॉइंट्स को ये स्ट्रॉन्ग बनाता है। इसके अलावा आपको फ़िश हफ्ते में 1 या 2 बार कम से कम लेनी चाहिए। अगर आप फ़िश नहीं लेते हैं तो आप फ़िश ऑयल से बने कैप्सूल्स भी ले सकते हैं। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स इनके अंदर होते हैं जो कि आपके जॉइंट्स की मोबिलिटी के लिए एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है और एंटी इन्फ्लामेटरी भी ये होता है। इसके साथ साथ आपको हरी पत्तेदार सब्जियां भी लेनी चाहिए क्योंकि अगेन इनमें भी काफ़ी कैल्शियम होता है। ब्रोकली एक बहुत अच्छी चीज़ है जो कि आपके ऑस्टियोआर्थराइटिस की कंडीशन को कम करने में काफ़ी मदद कर सकती है। इसके अलावा आप कुछ ऐसे हर्ब्स भी हैं, कुछ ऐसे मसाले भी हैं जो कि आपके किचन में अवेलेबल होते हैं, जैसे कि अदरक है, या जैसे कि लहसुन है, या जैसे कि अजवाइन है, जो कि अपने अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ रखती हैं। इन चीज़ों को भी अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो इनसे भी आपके जॉइंट के अंदर जो सूजन और दर्द है उसको कम करने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। अब बात करते हैं स्पेसिफिक ट्रीटमेंट की कि अगर आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस है और जॉइंट से आपके कट कट की आवाज़ें आती हैं तो आपको क्या करना चाहिए, किस तरह की चीज़ आपको लेनी चाहिए। दोस्तों, वैसे तो मार्केट के अंदर कई तरह के प्रोडक्ट्स हैं जो कि इस तरह की प्रॉब्लम्स में आपको फ़ायदा देने का दावा करते हैं, लेकिन अगर आप मेरे रिकमेंडेशन जानना चाहते हैं तो मैं आपको पहले भी कई बार कह चुका हूँ और आज एक बार फिर रिकमेंड कर रहा हूँ कि आपको एनवेदा का ये जॉइंट सपोर्ट टैबलेट इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, ये जॉइंट सपोर्ट टैबलेट जो है एनवेदा का, इसके अंदर कोलेजन टाइप 2 तो आपको मिलता ही है जो कि मेन चीज़ है आपके कार्टिलेज को रीजनरेट करने के लिए। इसके अलावा आपको और भी चीज़ें मिलती हैं। फॉर एग्जांपल, इसके अंदर आपको एमएसएम मिलता है, यानी मिथाइल सल्फोनाइल मीथेन मिलता है। इसके अलावा आपको इसमें ग्लूकोसामाइन भी मिलता है और इसके अलावा आपको इसमें कैल्शियम भी मिल जाता है।
ये सभी चीज़ें जो इसके अंदर डाली गई हैं ये आपके जॉइंट को स्ट्रॉन्ग बनाती हैं, आपके कार्टिलेज को रीजनरेट करने में आपकी हेल्प करती हैं, जॉइंट के अंदर लुब्रिकेशन को यानी चिकनाई को बढ़ा देती हैं और जॉइंट का जो मोशन है, मूवमेंट है, जो रेंज ऑफ मोशन है वो बढ़ा देती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि आपको जो कट कट की आवाज़ें हैं वो भी आनी बंद हो जाती हैं, आपका दर्द भी कम हो जाता है, सूजन भी कम हो जाती है और आपको चलने फिरने में भी कोई परेशानी नहीं होती। स्टार्टिंग में मैं रिकमेंड करता हूं कि आपको इसकी 2 टैबलेट्स दिन में लेनी चाहिए, एक टैबलेट सुबह नाश्ता करने के बाद और एक टैबलेट रात को खाना खाने के बाद। करीब 45 दिन आप जब इसको लेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा आराम अपनी प्रॉब्लम में मिलेगा और उसके बाद आप इसको दिन में एक टाइम भी कर सकते हैं, यानी वंस अ डे इसको आप आराम से ले सकते हैं खाना खाने के बाद। एक चीज़ जिसका आपको ख़ास ध्यान रखना चाहिए वो ये कि ये जो प्रोडक्ट है दोस्तों, इसके अंदर नॉन वेजिटेरियन चीज़ें डाली गई हैं। फॉर एग्जांपल जो कोलेजन इसके अंदर है वो चिकन कार्टिलेज से लिया जाता है, तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन नहीं हैं, प्योर वेज हैं आप, तो आपको ये प्रोडक्ट नहीं लेना चाहिए। या फिर अगर आपको चिकन से या इस तरह की चीज़ों से एलर्जी है तो उस केस में भी आप इसको नहीं लीजिए। अदरवाइज सभी लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, पूरी तरह से सेफ़ और नेचुरल प्रोडक्ट है और कोई साइड इफ़ेक्ट भी इसका नहीं होता है। ये एक तरह का डाइटरी सप्लीमेंट है जिसको आप लॉन्ग टर्म आराम से ले सकते हैं। इस प्रोडक्ट को यानी एनविता जॉइंट सपोर्ट को अगर आप परचेस करना चाहते हैं तो इसके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्टली इसको ऑर्डर कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि जोड़ों से कट कट की आवाज़ आना कुछ लोगों के लिए बिल्कुल नॉर्मल भी हो सकता है, लेकिन कुछ लोगों के लिए ख़तरे की घंटी भी हो सकता है। तो अगर आपको इस तरह की आवाज़ें आ रही हैं जॉइंट में से और उसके साथ आपको दर्द वगैरह की शिकायत भी है तो इसको बिल्कुल भी हल्के में आपको नहीं लेना है और इसका तुरंत इलाज करना है ताकि ये प्रॉब्लम आपकी आगे चल के और ज़्यादा ना बढ़ सके। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो में आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा ताकि सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे।